बचाओ, सैलेड में गिरने वाला हूँ। मिक्सर ग्राइंडर ने कहा, जूजू कुकिंग में हो गया हंगामा, ये किचन बना कॉमेडी का ड्रामा। फ्रिज ने भी आवाज उठाई, बंद करो ये तमाशा, मैं फ्रिज हूँ, सिनेमा नहीं। चाकू ने भी अपना रोल रोका और कहा, मैं काटने में नहीं, शांति में मानता हूँ। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करना मत भूलना। चू चू चू, बाय बाय।